मालिक यहाँ से निकल लो, यहाँ पे कयामत आने वाली है। कयामत आने वाली है। जमुना में दे फिर तक का कौन है? मिला थे ला जी झटका ले होगा थोड़ा गाड़ी सीएनजी चलाऊं लागी और क्या होगा भाई के ओए बच्चों कर ले काट दूँ स्पान है लगा ले इसका भुजिया ना भी प्लेट टूट रही है क्या ये प्लेट टूट रही है इंजन की मैग्नेट छोटी वाले भैया मोमोज वाले भैया हो जाएगी भाई ठीक आज ओके रिपोर्ट है भाई काट के फिर करेगा ये काम और यार हाँ कर लेंगे जमुना चल रहा है सिंपल का क्या चलेगा यार दोपहरी में सारी दोपहरी कटी खराब कटवाई था मैं दोपहरी कुत्ते की दरिया तेरे सारे दोपहरी यार लूंगा नहीं भाई मजा आ शांत मजा हम आदमी में डाल फिर तू कुत्ते डाल दिया ओड़ा मजा आ गया एंजॉय था बात कितने फिर यार एंजॉय था ओ ठीक है बाबा ठीक है इसने ये ट्रैक्टर खोल रहा है दूसरे बड़े पेच पिछली बार तो सब टूटा था ये अम्मा का इसी को सब टूट गया अम्मा ये नहीं टूटा था ये दोस्त भी ना बहुत टूट रहा है हैप्पी आ गया तोड़ बना ले कभी लाइट तोड़ता है बस